क्या सर्दी खांसी बार बार आपको परेशान कर रही है? तो दवा नहीं, ये घरेलू नुस्खा अपनाइए, असर खुद दिखेगा। पहला नुस्खा, तुलसी, अदरक और शहद का मिश्रण। 1 चम्मच अदरक का रस, कुछ तुलसी की पत्तियां और 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम लें। ये गले की खराश और खांसी दोनों में राहत देता है। दूसरा नुस्खा, गुनगुना पानी और भाप जरूर लें। दिन में 2-3 बार भाप लेने से नाक और गले की जकड़न जल्दी खुलती है। गर्म पानी से गरारे करने से इन्फेक्शन भी कम होता है। तीसरा नुस्खा, हल्दी वाला दूध रात में। सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालें। ये अंदर से इम्यूनिटी बढ़ाता है और खांसी रोकता है। इन नुस्खों को 3 दिन लगातार अपनाइए। सर्दी खांसी गायब और शरीर रहेगा मजबूत। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।